ये देखो जरा, ऐसे घर पे चोर आने से रोकेंगे ये? क्यों? कौन है बे? अरे हाँ मैं। क्या हो गया भाई? अबे तुम सो रहे हो, कैसे चोर पकड़ोगे? अरे क्या? अरे वो थोड़ा सा कमर सीधी कर रहे थे ना। ऐसा क्या कर दिया तुमने? बहुत देर से बैठे बैठे कमर टेढ़ी हो गई थी, अच्छा, तो सोचा सो ले क्या थोड़ा सा। मतलब सो लोगे तो पकड़ो कैसे? अरे सो नहीं ले, मतलब कमर सीधी कर ले। तुम्हारी कमर सीधी करने में कोई चोर घुस जाएगा? नहीं नहीं, ऐसे कैसे कोई चोर घुस घुस जाएगा? गया तो? चोर अब की बार घुसा तो हाँ हाँ तो? चोर को हाँ हाँ बोलो बोलो, क्या क्या? पकड़ खा लेंगे, पकड़ लेंगे। नींद में हो क्या तुम? अरे वो कुछ नहीं, वो हरी पत्ती खा ली ना हमने आज, तो इसलिए थोड़ा सा नींद आ रही है। अबे यार कोई हरी पत्ती नहीं, तुम धनिया खा जाते हो रोज। अरे तो कोई सी भी हरी पत्ती होती है ना, तो उसमें हल्का सा नशा हो जाता है। हाँ